तो हाय गाइस, शुरुआत करते हैं आपके 5वें ब्लॉक में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे कि हम चिड़ियाघर में रेगुलर 5वें ब्लॉक की शुरुआत कर रहे हैं। तो ये लोमड़ी है दोस्तों, लोमड़ी इसमें अंदर है, तो हम आपको कोशिश करेंगे दिखाने की शायद। वो दोस्तों अंदर ही है, गर्मी की वजह से सभी जानवर अंदर छिपे बैठे हुए हैं। तो चलते हैं दोस्तों आगे, जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन ट्रेकर के साथ। तो जैसे कि दोस्तों आपको दिखाया जा रहा है चिड़ियाघर में 5वां ब्लॉक। तो दोस्तों आप देख सकते हैं गर्मी की वजह से कोई भी किसी भी तरह का जानवर, एक कस्तूरी बिलाव है, सब अंदर बैठे हुए हैं। अब अंदर है या नहीं है ये तो हमें आइडिया नहीं है, लेकिन हम आपको जितनी हो सके उतनी मेहनत से आपको ब्लॉग दिखाएंगे बना के। तो चलते हैं दोस्तों आगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये गीदड़ है। तो दोस्तों जुड़े रहिए, देखिए दोस्तों गीदड़। तो आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाते हैं दोस्तों, ये देखिए गीदड़ है ये। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देख सकते हैं दोस्तों गीदड़। तो चलते हैं दोस्तों आगे, दिखाते हैं आपको आगे की वीडियो। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये गीदड़, देख सकते हैं बिल्कुल नज़दीक से गीदड़ है, ये देखिए दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों आगे, आगे का ब्लॉग आपको आगे दिखाते हैं। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों हम आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, तो देख सकते हैं ये बुरुग्रिसी हिरन। तो दोस्तों आपको सब तरह के हम दिखाएंगे जानवर। तो दोस्तों हिरन सभी बैठे हुए हैं छांव में, काफ़ी दूर बैठे हुए हैं, जैसे कि हम आपको जूम करके दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों काफ़ी दूर बैठे हुए हैं। तो चलते हैं दोस्तों आगे। चलते हैं दोस्तों आगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको नज़दीक से दिखाते हैं बजरंगी हिरन। तो देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों गर्मी की वजह से सभी जितने भी हिरन या किसी भी तरह के जानवर या पक्षी जैसे भी हैं, सब छाया ढूंढ रहे हैं। इस टाइम गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो चलते हैं दोस्तों आगे, बनाते हैं आगे का ब्लॉग। जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन ट्रेकर के साथ। और दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है गेंडा। तो दोस्तों दिखाते हैं आपको, अगर नज़दीक होगा तो नज़दीक से दिखाएंगे। एक्चुअली में ये तो बहुत दूर लगता है कि सब जानवर छा ढूंढ रहे हैं कहीं ना कहीं बैठ के। तो दोस्तों जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन ट्रेकर के साथ। देख सकते हैं दोस्तों ये है नीला पीला मकाओ। तो दिखाते हैं दोस्तों, देख सकते हैं दोस्तों नीला पीला पकाओ, जैसे कि आप देख सकते हैं कैसे बैठे हैं जोड़े में, 2 वहाँ 1 यहाँ। तो चलते हैं दोस्तों आगे, दिखाते हैं आपको कुछ और। नीला पीला मकाओ, नीला पीला मकाओ, देख सकते हैं दोस्तों कैसे चिपके हुए हैं गर्मी के कारण। देखिए दोस्तों सब गर्मी के कारण कैसे चिपके हुए हैं। चलते हैं दोस्तों आगे, जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन ट्रेकर के साथ। तो देख सकते हैं दोस्तों कोकेटू, आपको दिखाते हैं वाइट। ये देखिए दोस्तों ये बैठे हुए हैं। तेज बोलते हैं। तो जुड़े रहिए दोस्तों अपने भाई के साथ पीके माउंटेन ट्रेकर के साथ। तो दोस्तों दिखाते हैं आगे आपको।
तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो दोस्तों चलते हैं दोस्तों आगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यह है गोल्डन फेजेंट। तो देख सकते हैं दोस्तों, आपको दिखाते हैं थोड़ा जूम करके। तो ये सामने दोस्तों गर्मी की वजह से कोई भी पक्षी जानवर बाहर नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल भी सब बैठे हुए हैं। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलते हैं दोस्तों आगे। ये दोस्तों सिल्वर फेजेंट। तो देख सकते हैं दोस्तों सामने। तो दोस्तों जुड़ रही है अपने भाई पीके माउंटेन टेकर के साथ। सिल्वर फेजेंट। ये देखिए दोस्तों सिल्वर फेजेंट। तो चलते हैं दोस्तों आगे।